अगर मैं कहूँ कि आपकी हिचकी सिर्फ गले की नहीं बल्कि आपके दिमाग की ग्लिच होती है, तो हाँ, आपकी बॉडी कभी कभी लिटरली बग कर जाती है। असल में हमारे शरीर में एक पावरफुल मसल होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं। ये मसल हमारी ब्रीदिंग को कंट्रोल करती है, लेकिन जैसे ही ये अचानक तेजी से सिकुड़ती है, हवा झटके से अंदर चली जाती है और उसी एग्जैक्ट मोमेंट पर गले का एक हिस्सा अचानक बंद हो जाता है। तभी निकलती है वो अजीब आवाज, हिचक। लेकिन रुकिए, हिचकी सिर्फ रैंडम नहीं आती। बहुत तेजी से खाना खाना, ज्यादा कोल्ड ड्रिंक पीना या अचानक एक्साइटमेंट और शॉक भी आपके डायफ्राम को कंफ्यूज कर सकता है। यानी आपकी हिचकी असल में बॉडी का एक छोटा सा सिस्टम एरर है। ऐसे ही माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स के लिए आरवीक फैक्ट्स को सब्सक्राइब जरूर करें।